अस्सलाम वालेकुम जी। मैं एक वीडियो बनाने लगा हूँ। असल में मेरा तल्लक मेडिकल से है, तो मैंने सोचा चलो इस लिहाज से आपको दवाइयों के मतलब मैं आपको बताता हूँ। ये मैं आपको ये बताने लगा हूँ, ये दवाई जो आजकल खांसी वगैरह बहुत ज़्यादा हो रही है, सांस की प्रॉब्लम होती है बंदों को, उनके लिए ये दवाई है। ठीक है जी। ये मैं जो दवाइयाँ बताऊँगा आपको बहुत ही मुजर्रब और बेहतरीन रिज़ल्ट है इनका। ठीक है जी। ये मरीज़ों को मैं दवाइयाँ देता रहा हूँ, उनका बहुत अच्छा रिज़ल्ट है इसका। ये पहली दवाई मैं आपको बताता हूँ। इसका दवाई का नाम है ब्रिटनल। ठीक है जी। ये एक दवाई है ब्रिटनल। ये खांसी वगैरह या सांस की जिसको प्रॉब्लम हो उसके लिए ये बहुत ज़बरदस्त दवाई है ये। और इसके साथ आपने ये लेनी है ज़ाइटक। ठीक है जी। ये दवाई लेनी है, ये एलर्जी वगैरह के लिए होती है। ये आप दवाई लें, एक चम्मच वो ब्रिटनल की ले लें, एक चम्मच ये ज़ाइटिक की, और तीसरी ये दवाई है वेलोसेफ। ये 3 दवाइयाँ आपने लेनी है। ठीक है जी। एक चम्मच तीनों की ले लेनी है। बड़ा बंदा है तो उसको आपने बड़ी एक चम्मच दे दें, एक बड़ी चम्मच दे दें। अगर 10-12 साल का बच्चा है तो छोटी चम्मच एक छोटी चम्मच दे दें। अगर उससे कम उम्र का है, मान के 2-3 साल का है, तो छोटी चम्मच आधी दे दें, आधी छोटी चम्मच दे दें उसको। इंशाअल्लाह ताला ये आपको पहली खुराक से आपके सामने इसका रिज़ल्ट आ जाएगा। बहुत ही ज़बरदस्त और मुजर्रब दवाई है। ये आप दे के देखें, इंशाअल्लाह ताला आप मुझे दुआएं देंगे। और बहुत ही सस्ती है। इसकी मैं कीमत भी बता दूँ, ये मेरे ख्याल में इसकी कितनी है, ये देखें जी, 48 रुपये 38 पैसे। ये वाली भी तकरीबन इतने की, इसके ऊपर ये प्राइस नहीं इसकी लिखी हुई, लेकिन ये तकरीबन 45 या 50 52 रुपये, 50 रुपये की या 52 रुपये की, इतने की होगी। और ये वाली 300 रुपये की है, 301 रुपये की है। इसके ऊपर ज़रा ये जो है ये पाउडर होता है। इसको पानी डाल के आपको तैयार करनी है, तो आप इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। वीडियो आपको पसंद आए लाइक शेयर और कमेंट कीजिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अल्लाह आपको खुश रखे। जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफिज़।